भी जाती है? टांग में भी जाती है। ठीक है। और ये कब से हो रहा है ये मसला? 3-4 माह हो गए। 3-4 माह हो गए। ठीक है। कोई ट्रीटमेंट लिया इससे पहले आपने? नहीं, इससे पहले नहीं हुई। चले ठीक है। ये आप देख सकते हैं इसकी लेग का डिफरेंस आपको नजर आ रहा होगा। ये कैमरा जरा क्लोज करें, ये देखें, आपको आ रहा है डिफरेंस नजर? इनके L4 और L5 के रीजन के ऊपर थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा है। यहाँ पे इनकी जो मूवमेंट है वो लॉक भी फील हो रही है। लाइक प्रॉपर इसके ऊपर मोबिलिटी नहीं है, मूवमेंट नहीं है।